रमजान के आखिरी 10 दिनों में हर मुसलमान को ये 3 काम जरूर करने चाहिए। पहला, हर रात कुछ सदका करके सोए। अगर उस रात शब कद्र होगी तो आपको 84 साल तक सदका करने का सवाब मिलता रहेगा। दूसरा, हर रात नफल नमाज पढ़ के सोए। अगर उस रात शब कद्र होगी तो आपको 84 साल तक नफल पढ़ने का सवाब मिलेगा। तीसरा, जानने से पहले सुभान अल्लाह जरूर लिखें ताकि आपको इसका भी सवाब मिले। तीसरा ये है कि हर रात सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़ के सोए। अगर उस रात शब कद्र होगी तो आपको 84 साल तक पूरी कुरान पढ़ने का सवाब मिलेगा। और जितना हो सके इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा मुसलमानों तक शेयर करो।